नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर, जहां हम आपको स्वास्थ्य से जुड़े बेहतरीन घरेलू नुस्खे बताते हैं। आज हम आपके लिए लाए हैं खांसी का एक ऐसा असरदार घरेलू उपाय जो सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी दोनों में काम करता है। खांसी एक आम समस्या है, लेकिन सही इलाज ना मिले तो ये काफी परेशान कर सकती है। आज मैं आपको एक सरल और असरदार घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ, जो आपकी खांसी को जड़ से ठीक करने में मदद करेगा। इसके लिए आपको चाहिए काला नमक, अजवाइन, हरी इलायची, अदरक और काली मिर्च। सुपर काला नमक 1 चुटकी, सुपर अजवाइन आधा चम्मच, सुपर हरी इलायची 2 नग, सुपर अदरक 1 छोटा टुकड़ा, सुपर काली मिर्च 5 दाने। चलिए इसे बनाने की प्रक्रिया शुरू करते हैं। स्टेप 1, सामग्री तैयार करें। सबसे पहले अदरक को छीलकर छोटे टुकड़ों में काट लें। फिर हरी इलायची के बीज निकाल लें। स्टेप 2, मिश्रण बनाएं। अब एक पैन में आधा गिलास पानी डालें। इसमें अजवाइन, अदरक के टुकड़े, हरी इलायची के बीज और काली मिर्च डाल दें। इसे मध्यम आंच पर 5 से 7 मिनट तक उबालें। स्टेप 3, काला नमक मिलाएं। जब पानी आधा रह जाए तो गैस बंद कर दें और मिश्रण को छान लें। इसमें 1 चुटकी काला नमक मिलाएं। आपका घरेलू खांसी का इलाज तैयार है। इसे हल्का गुनगुना पिएं। दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन करें। यह नुस्खा खांसी को जल्दी ठीक करने में मदद करता है। अदरक और काली मिर्च गले की सूजन को कम करते हैं। हरी इलायची और अजवाइन बलगम को बाहर निकालने में मदद करते हैं और काला नमक पाचन को सुधारता है। तो दोस्तों, इस आसान घरेलू नुस्खे को आजमाएं और खांसी को अलविदा कहें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, खुश रहें।